ओलांडू नका। जलद गाड़ी पास होता है। प्लेटफॉर्म क्रमांक 2 के किनारे से दूर खड़े रहिए। एक जलद गाड़ी जाने वाली है। कोई यात्री रेलवे लाइन पार न करे। तेज गाड़ी पास हो रही है। कीप अवे फ्रॉम द एज ऑफ प्लेटफॉर्म नंबर 2। फास्ट ट्रेन इज पासिंग। डू नॉट क्रॉस द रेलवे लाइन। प्लेटफॉर्म क्रमांक